हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम इन माय यूट्यूब चैनल। आज हम कार्डियोवैस्कुलर का नेक्स्ट टॉपिक करेंगे, साउंड्स ऑफ हार्ट। मैंने आपको कार्डियोवैस्कुलर यूनिट शुरू करवा रखी थी एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी की, जिसकी मैंने आपको इंट्रोडक्शन की वीडियो, चैम्बर्स ऑफ हार्ट और लास्ट वीडियो डाली थी मैंने कार्डियक साइकिल की, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो थी, जो मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है कार्डियक साइकिल। वो जिसने भी नहीं देखी वो इससे पहले पक्का देख ले। मैं उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, ठीक है। और आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे इस कॉन्टैक्ट नंबर पे डिस्कस कर सकते हैं। आप अगर नोट्स लेना चाहते हैं तो भी आप ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आप मैसेज भेज के नोट्स ले सकते हैं, ठीक है। और अगर कोई भी बच्चा ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन करना चाहता है तो भी वो इस नंबर पे मैसेज करके फुल इंफॉर्मेशन ले सकता है, ठीक है। अब हम ये टॉपिक शुरू करते हैं, साउंड्स ऑफ हार्ट। हमारी जो हार्ट की साउंड होती है वो 4 टाइप्स की होती है। S1 साउंड, S2 साउंड, S3 साउंड और S4 साउंड। जो S1 साउंड होती है वो कैसे प्रोड्यूस होती है? प्रोड्यूस बाय क्लोजर ऑफ AV वोल्व। कैसे होती है? प्रोड्यूस्ड बाय क्लोजर ऑफ AV वोल्व। S2 कैसे होती है? प्रोड्यूस्ड बाय क्लोजर ऑफ एओर्टिक एंड पल्मोनरी वोल्व। S3 वोल्व S3 साउंड होती है वो कैसे प्रोड्यूस होती है? जो ब्लड का फ्लो होता है वो कहाँ से हो रहा हो? एट्रियम टू वेंट्रिकल हो रहा हो, ठीक है। और S4 साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है? प्रोड्यूस्ड बाय एट्रियल सिस्टोल, जब एट्रियम जो हमारे होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हों, ठीक है। ये देखो, आपको मैं बताती हूँ कैसे इस साउंड प्रोड्यूस होती हैं। मान लो ये रफली सा मैं एक हर्ट बना रही हूँ, ठीक है। ये हर्ट है तो ना ये हमारी कौन सा होता है ये हमारा राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, ये हमारा लेफ्ट एट्रियम और ये हमारा होता है लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। ये होता है, ये हमारी कौन सी होती है? ट्राइकस्पिड वॉल्व, और ये हमारी होती है बाइकस्पिड वॉल्व, ठीक है। ये ट्राइकस्पिड होती है जो राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में होती है, ठीक है। और जो लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में होती है वो होती है बाइकस्पिड वॉल्व, ठीक है। तो S1 प्रोड्यूस कब होती है? S1 साउंड प्रोड्यूस कब होती है? जब क्लोजर हो रहा हो AV वॉल्व का। AV वॉल्व कौन से होते हैं? एट्रोवेंट्रिकल। एट्रोवेंट्रिकल मतलब कौन से? जो एट्रियम और किसके बीच में हो? वेंट्रिकल के बीच में। एट्रियो वेंट्रिकल वॉल्व मतलब कौन सी? हमारी ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व। जब इनका क्लोजर हो रहा होता है ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व का, तो कौन सी साउंड प्रोड्यूस होती है? हमारी S1 साउंड, ठीक है। S2 साउंड कौन सा कब प्रोड्यूस होती है? जब क्लोजर हो रहा होता है एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व। पल्मोनरी वॉल्व कौन सी होती है? यहाँ पे होती है पल्मोनरी वॉल्व राइट एट्रियम में, जो कि हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में आया है, वो कहाँ पे जाएगा? लंग्स में जाएगा। लंग्स में जाके ऑक्सीजनेटेड होकर कहाँ पे आएगा? हमारा लेफ्ट एट्रियम में आएगा, ठीक है। और जो एओर्टिक वॉल्व होती हैं वो कहाँ पे होती है? हमारी लेफ्ट वेंट्रिकल में होती हैं। और ये हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ये एओर्टा के थ्रू कहाँ पे जाता है? पूरी बॉडी और टिश्यू में जाता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड सर्कुलेट होता है, ठीक है। तो जब इन दोनों वॉल्व का क्लोजर हो रहा होता है तो हमारी कौन सी प्रोड्यूस होती है साउंड? S2 साउंड। और जब S3 साउंड कब प्रोड्यूस होती है? जब फ्लो हो रहा होता है ब्लड का एट्रियम टू वेंट्रिकल, मतलब जब ब्लड एट्रियम टू वेंट्रिकल में आ रहा हो, फ्लो हो रहा हो, तब हमारी S3 साउंड हमको सुनाई देती है। और S4 साउंड कब हो रहा होता है? जब हमारे जो एट्रियम होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हो, ठीक है। ये साउंड थी हर्ट की। अब इसको हम डिटेल में और थोड़ा पढ़ते हैं। देखो, हर्ट साउंड हमारी इट इज़ 4 टाइप की होती है, बट वी हियर 2 साउंड्स, लेकिन हम सुन सकते हैं सिर्फ 2 साउंड सुन सकते हैं हम, S1 और S2। किसके थ्रू? स्टेथोस्कोप के थ्रू सिर्फ हम S1 और S2 साउंड सुन सकते हैं, होती लेकिन ये 4 टाइप की है, ठीक है। S1 साउंड क्या होती है? दिस इज द फर्स्ट हर्ट साउंड। दिस इज प्रोड्यूस्ड बाय क्लोजर ऑफ AV वॉल्व। क्लोजर ऑफ AV वॉल्व मतलब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड, ठीक है। दिस साउंड इज लाइक लब। लाइक इस S1 साउंड कैसी होती है? लाइक लब।
ठीक है। S2 साउंड, दिस इज सेकंड हर्ट साउंड, ये सेकंड हर्ट साउंड होती है। दिस इज प्रोड्यूस्ड बाय क्लोजर ऑफ एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व, और ये पल्मोनरी वॉल्व और एओर्टिक वॉल्व होती है, उसका क्लोजर हो रहा होता है तो ये प्रोड्यूस होती है। दिस साउंड इज लाइक डब, S1 होती है लब, और S2 कैसे सुनाई देती है हमें, डब, ठीक है। S3 साउंड होती है जो, दिस साउंड कैन नॉट बी हियर बाय स्टेथोस्कोप, ये साउंड हमें स्टेथोस्कोप के थ्रू नहीं सुनाई दे सकती। दिस साउंड प्रोड्यूसेस ड्यूरिंग फ्लो ऑफ ब्लड फ्रॉम एट्रियम टू वेंट्रिकल, जब एट्रियम से वेंट्रिकल में ब्लड आ रहा होता है तो ये साउंड प्रोड्यूस होती है। कैन बी हियर विद माइक्रोफोन्स विच एम्पलीफाई दिस साउंड, माइक्रोफोन से हम इस साउंड को S3 साउंड से सुन सकते हैं, लेकिन स्टेथोस्कोप से नहीं सुन सकते। स्टेथोस्कोप से सिर्फ S1 और S2 ही सुनाई देती है, ठीक है। S4 साउंड, S4 साउंड, दिस साउंड प्रोड्यूस्ड बाय एट्रियल सिस्टोल, जब एट्रियल कॉन्ट्रैक्ट या सिस्टोल होते हैं तो हम वो ये साउंड प्रोड्यूस होती है। दिस साउंड कैन नॉट बी हियर बट ग्राफिकल रिकॉर्डिंग शोज प्रेशर ऑफ दिस साउंड, ठीक है। ग्राफिकल रिकॉर्डिंग हमारी, जब हम इसको करवाते हैं तो ग्राफिकल रिकॉर्डिंग से हम इसको शो कर सकते हैं। ग्राफिकल रिकॉर्डिंग इज डन विद हेल्प ऑफ फोनोकार्डियोग्राम, ठीक है। तो हमने ये क्या पढ़ा, साउंड्स ऑफ हर्ट की साउंड कैसी होती है, कितने टाइप्स की होती है, सारा पढ़ा हमने इस वीडियो में, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो करेंगे। तो जितना ये कार्डियोवैस्कुलर यूनिट बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, साथ साथ एक एक टॉपिक आप सारी वीडियोस देखते रहना जो भी जैसे अपलोड कर रही हूँ। कोई भी प्रॉब्लम हो मैंने आपको कॉन्टैक्ट नंबर दे दिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको दे दूँगी, आप कुछ भी पूछ सकते हैं, कोई भी डाउट हो और आप नोट्स लेना चाहें तो भी आप मुझे बता सकते हैं, ठीक है। ओके, थैंक यू।